जो स्टेटमेंट मैंने आज से एक महीना पहले दिया था और उस स्टेटमेंट को लेकर के पूरे गुजरात में और उसके बाद हर जगह पर बवाल उठा उसी स्टेटमेंट पर मैं कायम हूं मैं मेरा नहीं बदल सकता ये कहा गया मुझे मेरे पास मैसेज भेजा गया वो सीसीटीवी वहां पर रिकॉर्ड कर चुका है सारा ये कि सूर्य सागर जी से माफी मंगवा लो वो कह रहे हैं जो उस तख्तों पर बैठे जिसके लिए हमने छब्बीस साल दिए जिनकी रक्षा करने के लिए जिनको सर्वोपरि स्थान देने के लिए हमने अपने जीवन को तव पर लगा दिया अनगिनत धमकियां आती है अलकायदा तक हमें धमकी दे चुकी है एक वर्ष पहले किसके लिए और वे लोग यह कह रहे हैं कि सूर्य सागर जी अगर माफी मांग ले तो प्रकरण समाप्त हो जाएगा ध्यान रखना तुम्हें नंगा ना कर दे आचार्य सूर्य सागर तो नाम नहीं मेरा मुझे डर नहीं है बस मैंने यहां इसलिए लिखा कि मुझे मेरे मृत्यु की मेरी साजिशें रची जा रही

आज तक 26 साल तक जब तक मैंने भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े होकर नहीं एक बागड़ बिल्ला कहता है पेपर में लिखवाता है आज मुझे बात हुई उसके साथ बाईस मिनट कह रहा था कि मैंने तो नहीं दिया तुम्हारे बारे में तो तेरे अलावा होगा ही कौन जो मेरे खिलाफ जाकर के खड़ा हो जाए स्टेटमेंट देने जैन मुنيه પોતાના વિડિયોમાં દાહોદમાં 6 વર્ષની બાળકીની હત્યા અને પશ્ચિમ બંગાળમાં યુתיની સાથે बलात्कारની ઘટનાને વણી લઈને નિશાન તાક્યું સાથીઓ કલ એક 6 વર્ષની માસૂમ લડકી કા બલાતકાર હો ગયા દાહોદ જીલે મે એક 6 વર્ષની માસૂમ કા બલાતકાર ઇસ ગુજરાત મે હુઆ બંગાલ મે એક લડકી કા બલાતકાર હુઆ તાળીયા બજાઈ બસ કેન્ડલ માર્ચ લેકર કે સાલોને કેવલ ઓર કેવલ ઉસ લડકી કે લિયે નિષેધાત્મક આચરણ કી અવાસ प्रकरण बंद हो गया एक बच्ची हमारे संसार में हमारे से विमुख हो गई और एक बच्ची का कल केवल छह साल की मासूम लड़की उसका कल बलात्कार सूर्य सागर महाराज को बतावा मांगे थे शक्ति प्रदर्शन कोने को संबोधी रहा है सूर्य सागर महाराज जो सत्ता पर बैठे हुए कुछ बागड़ बिल्ले हैं मेरा शक्ति प्रदर्शन देखना चाहते हैं तो तुम्हें जल्दी ही शक्ति प्रदर्शन अचानक ही सही मैं दिखाऊंगा

ત્યારે સનાતન ધર્મનો ઠેકો લેનારી સરકારની નિષ્ફળતા સામે એક જૈન મુનિ સવાલ ઉઠાવે તો તેમની વૃદ્ધ ષડયંત્રો રચવા કેટલા વ્યાજબી છે અગાઉના વિડીયોમાં જૈન મુનિ સૂર્યસાગર મહારાજે વડોદરામાં માનવ સર્જિત પૂરને લઈને બળાપો ઠાલવ્યો હતો તેમણે ભાજપના નેતાઓના નામ લઈને તેમની ઝાટકણી કાઢી હતી ત્યારે આ નવા વિડીયોએ ફરી ચકચાર મચાવી છે બ્યુરો રિપોર્ટ